एवरीवन, वेलकम टू माय जॉब्स फॉर यू चैनल। मेरे इस चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एंड जो भी इस चैनल पे न्यू है तो वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक कमेंट शेयर के ज़रिए आप मुझे बता सकते हैं कि ये जॉब कैसी है। एंड अगर फर्दर क्वेरी में है तो आप कमेंट में बता सकते हैं। एंड अपने फ्रेंड्स को ज़रूर सेंड कर सकते हैं, आप उनको वीडियोज़ बता सकते हैं कि जॉब के लिए है और कोई भी करियर अपॉर्चुनिटी है तो वो सीख सकते हैं। तो आज की जो वैकेंसी है वो कवर अप करते हैं हम। अब कंपनी है मुल्तानी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड और जो प्रोडक्ट रहेगा वो है कूका कफ सिरप। और इसकी जो वैकेंसी है पोस्ट क्या है इसकी, जो आपके पोस्ट है ये सेल्स ऑफिसर के लिए है। लोकेशन रहेगी आपकी नोएडा। आपको कांटेक्ट करना है सुमित चौधरी को, इनका नंबर भी मेंशन्ड है और आप रिज्यूमे भी व्हाट्सएप कर सकते हैं उनको और मेल आईडी भी मेंशन्ड है। तो आप ज़रूर इसमें अप्लाई करें। और इनका नंबर है सुमित चौधरी का 9643328570। रिज्यूमे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं sumit@multani.org पे। थैंक यू एंड बेस्ट विशेस टू ऑल ऑफ़ यू।